बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम सैयद ज़हूर अहमद बुखारी सदा दुआखाना बुंगाशात पाक पतन की जानब से खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं बात करने वाला हूँ काली खांसी पर। जैसा कि आपको पता है कि सर्दी का मौसम आ रहा है और बदलते मौसम में बहुत सी बीमारियाँ लाहक हो जाती हैं और ख़ासकर खांसी का मसला बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। नाज़रीन, क्योंकि हम बात कर रहे थे काली खांसी की। काली खांसी को अंग्रेज़ी में हुपिंग कफ का भी कहते हैं। नाज़रीन, इस मर्ज़ में होता यह है कि फेफड़ों के अंदर और सांस की नाली के अंदर बलगम जम जाती है। फेफड़े इस बलगम को निकालने के लिए बार बार खांसी का अमल दोहराते हैं, जिसकी वजह से मरीज़ बहुत ज़्यादा आवाज़ार हो जाता है, तकलीफ़ का शिकार हो जाता है और खांसी फिर भी ख़त्म नहीं होती। नाज़रीन, अगर हम बात करें इस मर्ज़ की वजह से कि जिस्म पर क्या असरात पड़ते हैं, तो चंद एक मैं आपको बता देता हूँ। शिद्दत के साथ खांसी आने की वजह से मरीज़ बेहोशी का शिकार भी हो सकता है। सांस फूल जाता है, सांस रुक रुक के आता है। इस शिद्दत के साथ खांसी आते कि मरीज़ का चेहरा सुर्खी माइल हो जाता है। मरीज़ की आंखें खांसते बाहर आ जाती हैं। ऑक्सीजन लेवल बहुत हद तक कम हो जाता है और ऑक्सीजन लेवल अगर कम हो जाए तो हमारी हार्ट बीट सुस्त हो जाती है, बल्कि बंद होनी शुरू हो जाती है और ऐसे महसूस होता है जैसे कि जान निकलने लगी है। नाज़रीन, अगर हम बात करें कि ये मर्ज़ होता क्यों है, काली खांसी या कि दूसरी खांसी होती क्यों है, इसके सबब क्या बनते हैं, तो इसके सबब में ठंडी चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना, जिसमें जूस, बोतल, मशरूबात, आइसक्रीम, चावल वगैरह, दही, दूध और लस्सी वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल करना, या कि खाना खाने के बाद ठंडे पानी का इस्तेमाल करना, ठंडी बोतलों का इस्तेमाल करना, इस खांसी का बाइस बनते हैं। नाज़रीन, अगर हम बात करें इसके इलाज के हवाले से, क्योंकि ये ठंडे मिजाज में ये मर्ज़ होता है और ठंडे मिजाज के अंदर बलगम फेफड़ों के अंदर जमा हो जाती है, रुक जाती है, खारिज नहीं होती। तो नाज़रीन, बलगम को खारिज करने के लिए हमें फेफड़ों के अंदर, मिजाज के अंदर गर्मी पैदा करनी होगी। तो इसके लिए हमें गर्म मिजाज के नुस्खे की ज़रूरत होगी। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपको छोटा सा एक बेहतरीन नुस्खा बता देता हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपका ये खांसी का मसला और काली खांसी इंशाअल्लाह ताला बाफज़ल खुदा ठीक हो जाएगी। तो नाज़रीन, आपके पास होना चाहिए दाना इलायची खुर्द, मतलब छोटी इलायची के दाने। इसके साथ आपके पास थोड़े से तबाशीर, फिल्फल दराज और काकड़ा सिंगी। नाज़रीन, इन चारों चीज़ों को आप हम वज़न ले लें और हामन दस्ते में या खरल में बरीक कर लें, अपने घर पर ही काट लें। जब आप बरीक कर लें, आपके पास बेहतरीन सफ़ूफ बन जाएगा। बड़े मरीज़ों को आप शहद के साथ ये मेडिसिन खिला के ऊपर से पत्ती वाला कावा पिलाएं और बच्चों को शहद के अंदर थोड़ी थोड़ी मकदार मिक्स करके चटाएं और पत्ती वाला कावा पिलाएं दिन में 3 बार। इंशाअल्लाह ताला 1-2 दिन के अंदर अंदर खांसी का मसला ठीक हो जाएगा, काली खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा 5 दिन इस्तेमाल करेंगे तो ये मसला इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा। नाज़रीन, इस तरह से आप काली खांसी से बच पाएंगे। नाज़रीन, हमारी ये वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करें। मज़ीद वीडियोज़ और मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो से आप मुस्तफ़ीद हो सकें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।